नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? होप आप लोग अच्छे होंगे, मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया एक टॉपिक लेके मैं आज आप लोग के साथ डिस्कस करने वाला हूँ, जो कि है आपका एजिथ्रोमाइसिन 500। जी हाँ दोस्तों, एजिथ्रोमाइसिन 500 जो कि बैक्टीरिया को मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इन्फेक्शन इंक्रीज़ ना हो उसके लिए यूज़ किया जाता है। तो एजिथ्रोमाइसिन इसका इस्तेमाल किस तरीके से होता है, इसका एमआरपी क्या है, कंपनी नेम क्या है और इसको किस सिचुएशन में नहीं लेना चाहिए, किन किन को नहीं लेना चाहिए, ये हर चीज़ लेके मैं आज आप लोग के साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले स्वागत है मेरा SDR TV चैनल में। मैं हूँ आपके दोस्त सुदीप। तो दोस्तों, जो कंपनी इसको बनाता है उसका नाम है आपका फाइजर लिमिटेड बोल के, और इसका जो ब्रांड नेम है वो है आपका ट्रूली मैक्स बोल के, जिसमें होता है आपका एजिथ्रोमाइसिन 500 mg में रहता है, जो कि आपका इंडियन पैथोलॉजी हिसाब से रहता है। और इसका जो MRP है वो है आपका 62.70 पैसा इसका MRP है, और इसमें 3 टैबलेट होता है दोस्तों। तो इसका जो काम होता है वो मैं आपको बता दूं। एजिथ्रोमाइसिन मेनली जो होता है माइक्रोलाइड ग्रुप का एक दवाई होता है, जो कि आपका गामा पॉजिटिव, गामा में नेगेटिव बैक्टीरिया के ऊपर अच्छी तरीके से इसका काम होता है, ठीक है। और ये लेने के बाद 2 से 2.5 घंटे के अंदर हमारे जो ब्लड होता है उसमें ये पूरी तरीके से घुल जाता है, और अपने काम होने के बाद लेटरिन के माध्यम से और पेशाब के माध्यम से ये निकल जाता है दोस्तों, ह्यूमन बॉडी से। तो दोस्तों, ये किन किन कामों में इसको यूज़ किया जाता है? तो दोस्तों, अगर आपको कोई सांस नाली में प्रॉब्लम हो, अपर रेस्पिरेटरी या फिर लोअर रेस्पिरेटरी में कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है आपको, जो कि बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड हो सकता है, या फिर आपका ब्रोंकाइटिस हो सकता है, निमोनिया हो सकता है, इस सिचुएशन में बैक्टीरिया को मारने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर आपको कान में किसी तरीके का कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो चुका है, जिसके कारण से वहाँ से आपको पीक निकल रहा है, यानी कि जो लिक्विड निकलता है घाव होने के बाद, इस तरीके का सिचुएशन हो चुका है, या फिर आपका कान में पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है, या फिर घाव हो चुका है, इस सिचुएशन में भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। चमड़ा का किसी भी तरीके का अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रहा है, उस सिचुएशन में बैक्टीरिया को मारने के लिए और इन्फेक्शन ना फैले उसके लिए आप एजिथ्रोमाइसिन यूज़ कर सकते हो दोस्तों। अगर आपको पेशाब में किसी तरीके का कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से आपको अगर जलन हो रहा है पेशाब में, या फिर कुछ खुजली वगैरह हो रहा है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से, तो उस सिचुएशन में भी आप एजिथ्रोमाइसिन यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और इसका जो डोजेज है वो जब आप लेंगे दोस्तों डॉक्टर्स के पास या फिर केमिस्ट से, तो आपको इसका डोजेज बता दिया जाएगा। अगर देखा जाए दोस्तों इसका साइड इफेक्ट, तो कुछ साइड इफेक्ट जैसे आम दिखाई देता है, जैसे कि उल्टी आना, पेट आपको फूल जाना, या फिर चक्कर आना, आपको नींद जैसा लगना, इस तरीके का नॉर्मल साइड इफेक्ट दिखाई देता है, तो आप इसे बंद कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ डेंजरस साइड भी आपको याद रखना पड़ेगा, जैसे अगर आप एंटासिड ले रहे हो, ठीक है, मैग्नीशियम, इस तरीके का अगर आप कोई भी एंटासिड ले रहे हो, तो एंटासिड के साथ आपका ये रिएक्शन होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। तो इस सिचुएशन में आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि जब अगर आप एंटासिड ले रहे हो तो इसे ना ले। एंटासिड यानी कि जो गैस का लिक्विड होता है जो बोतल में आता है, मैग्नीशियम, उसके बाद आपका और भी जब बहुत कुछ होता है उसमें, जैसे मैं आपको बता देता हूँ, या फिर एल्युमिनियम बोलिए, एल्युमिनियम मैग्नीशियम टाइप का जो भी आपका जो एंटासिड वगैरह होता है जो कि आप गैस में यूज़ करते हैं, तो इस सिचुएशन में आप इसे ना लें तो ही बेहतर है, ठीक है। और कुछ चीज़ें जैसे कि अगर जो दूध पीते बच्चों, नवजात शिशु, उसके लिए एजिथ्रोमाइसिन यूज़ ना करें तो बेहतर हो। अगर कोई प्रेग्नेंट महिला है तो उनके लिए भी एजिथ्रोमाइसिन यूज़ नहीं होगा। तो दोस्तों, इन कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको मान के चलना पड़ेगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का टॉपिक आपको अच्छा लगे। अच्छा लगने से चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल बटन प्रेस कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग DR TV। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।